हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं अपने नई कविता कुदरत को दोष क्यों देते हो के साथ वापस आ चुका हूँ। और आज 5 जून वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे। तो दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि मेरा कविता किस चीज़ से रिलेटेड है, और आप सब देख भी सकते हैं मैं अपने जगह गोरुबथान की इन प्यारी प्राकृतिक दृश्यों के बीच आया हूँ। तो चलिए कविता की तरफ बढ़ते हैं। कुदरत को दोष क्यों देते हो, कुदरत को दोष क्यों देते हो, गलती तुम्हारी थी ये क्यों नहीं समझ पाते हो। कुदरत को दोष क्यों देते हो, गलती तुम्हारी थी ये क्यों नहीं समझ पाते हो। हरे नोट के लिए हरे पेड़ काट देते हो, और आज ज़्यादा बारिश और धूप हुआ तो खुदा को दोष देते हो। तुम क्यों ये नहीं समझ पाते हो, तुम क्यों ये नहीं समझ पाते हो, वो नहीं रहेगा तुम नहीं रह पाओगे। तुम क्यों ये नहीं समझ पाते हो, वो नहीं रहेगा तुम नहीं रह पाओगे। प्रकृति से खिलवाड़ करते हो, तुम सुकून से जी नहीं पाओगे। उसने तो शुद्ध वायु बनाई, उसने तो शुद्ध वायु बनाई, तुमने ही तो उसमें गंदगी फैलाई। उसने खाने के लिए हजारों किस्म के फल बनाए, उसने तो खाने के लिए हजारों किस्म के फल बनाए, पर पता नहीं क्यों तुमने जहर क्यों अपनाए। नदियाँ और पहाड़ से, नदियाँ और पहाड़ से, वृक्ष और फूलों से, नदियाँ और पहाड़ से, वृक्ष और फूलों से उसने इस धरती को सजाई। उसने तुम्हें स्वच्छता की पाठ पढ़ाई, पर पता नहीं क्यों तुमने गंदगी क्यों फैलाई। तुम आज के लिए आने वाले कल को क्यों भूल रहे हो, तुम आज के लिए आने वाले कल को क्यों भूल रहे हो। तुम अपनी गलती का परिणाम क्यों नहीं समझ पा रहे हो। तुम आने वाले पीढ़ी को क्यों दुख की ओर ढकेल रहे हो। हे इंसान, तुम इस धरती माँ के दुख को क्यों नहीं समझ पा रहे हो। तो दोस्तों, ये था मेरा कविता। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।